बेटाओं की किस्मत में माँ भी होती है, पिता भी होते हैं और उनकी जमीन जायदाद भी होती है, उनका घर मकान भी होता है। पर बेटियों के नसीब में ना माँ का घर होता है, ना माँ होती है, ना बाप होता है। आज की बेटियां इतनी परेशान हैं, इतनी दुखी हैं कि वो भगवान से ये कह रही हैं, सब कुछ करना विधाता, अगले जन्म में बेटी मत बनाना। क्योंकि बेटी होना कोई सरल बात नहीं है। लोग कहते हैं ना, दूसरों के टुकड़ों पे पल रही है, दूसरों की जिम्मेदारी है। आखिर औरतें करती क्या हैं? मेहनत तो आदमी करते हैं। अरे मूर्खों, तुम मेहनत करते हो, पैसा कमाते हो, वो घुटती है, वो मरती है, वो जलती है, वो कटती है, सब कुछ तो वो करती है। तुम तो केवल कमाते हो। और पैसा कमाना इतनी बड़ी बात नहीं है जितनी बड़ी बात घर में रहकर रोटी बनाना होता है।